ଏଠି ଗୋଟେ ରଥର ଚକ ଅଛି ବହୁତ ଉଚ୍ଚାରେ ଅଛୁ ଆମେ ଏଇଠି ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିଲେ ନା हे फ्रेंड्स जय जगन्नाथ वेलकम टू सिक्स ब्लॉग्स। तो आज गोटे बहुत ही बढ़िया वीडियो जाऊँगी आ थंबनेल देखि तो बुझी सारी क्या वीडियो जाऊँगी तो बेसी समय नहीं कि चलते वीडियो पूरा संपूर्ण भाव में देखा आ स्किप न करी तो चलते। तो गाइस एबे आसी पहुँच गए भद्रक बन छक तो ये देखी पारे भद्रक बन छक ब्रिजटा है कि आमको केउंझर लाइन देखिए जावाक पड़ो तो ये चलतु तो यहाँ हूँ भद्रक बन छक तो आमको यही लाइन में जावाक पड़ो देखते एवं आस पहुँच गलु उत्कल पाखे ये हूँ उत्कल आ तो दत्तू देखिए तो यहाँ हूँ बरपदा तो बरपदार आमको छेनापति छेनापति बाटे देखिए जावाक पड़ो है कि तो ये आम राइड टाक कंटिन्यू करछु देन देखा छेनापति तो एबे भाई तरतरा छक को जीवु तरतरा छक से लेफ्ट साइड कटबू आ देखिए यहाँ हूँ आम छेनापति छक। A few moments later. तो एबे आस पहुँच गलु आम तरतरा पाखे आठ देखिपे आमर चक्रतीर्थर गोटे बोर्ड मराई यू रहा 11 किलोमीटर चक्रतीर्थटा तो भाई आप 5 किलोमीटर आसला गोटे आसो बाँ पटी गोटे रोड अच्छी तो से लेफ्ट साइड कटे आउ से रक्ततीर्थ चक्रतीर्थ 11 किलोमीटर तो ये देखिपे तरतरा ग्राम पंचायत को स्वागत है आम तरतरा जो ग्रामटा तार गोटे बोर्डर स्वागत कर भाई 8 वर्ष पर देखा भाई सहित 8 वर्ष पर देखा कौन कह कवि कवि तुम्हें तो भाई 8 तो पॉइंट मार दौच पद बनाओ भाई पद बनाओ सीट अच्छी गेट पाखरे बाहर में कॉल कर मु आ तो गाड़ी ब्लैक कलर तो हेयर स्टाइल देखिए गाड़ी चालू भाई तो गोटे अभयारण्य मयूरभंज हस्ती संरक्षण प्रकल्प और चक्रतीर्थ परिवेश पर्यटन केन्द्र स्वागत करुच्छे बहुत किसी कौन तुम मुहर टी शुणा चाहूँ कविता प्रकृति ये जो प्रकृति प्रकृति केते प्रकार अछंती आमा प्रकृति विद्या मंदिर थला बेटे ना ना प्रकृति एठी होजी या ऊपर होजी माने गछ लता पहाड़ ऊपर हमें कोइ हमें कोन थोड़ी ना हम कहूनी होजी प्रकृति विद्या मंदिर ऊपर मरि जाय छी देखते आयोजन भाई हमर बच्चा पहुंचले हम एटा कोणार्क गन्नाटर फिल्म में देखा भाई लोग मते कहले पहुंच देखा हेले आपण एत लेट हो खणी भीतर जो छाटे दिन टेका मन अच्छे ना जो खणी भीतर छाटे दिन टेका ये मतलब मो स्कूल पढ़ुथि मोर बेस्ट फ्रेंड थिला एबे भी अछि जा कान रे कोन गोटे नाई जुदु कोन गोटे प्रेम हेले जे उड़ंता माने किछ गोटे ये हेला प्रेम हेले सब एमिति हुए बा आज बेइज्जती करू ना भाई बेइज्जती करू चलो वर्षा मोर ब्रण कौन भाई नाइट ड्यूटी करू हो नाइट ड्यूटी पेट पेट बाहर करी कौन है पिलाटा संजय संजय डाकिल फोन कर पसी पड़ा इना सबको आसीबो केमिति पुनी तो भाई वर्तन अपेक्षा करिम भाई वर्तन घर केमिति आसीबो बाइक केते आडे उडू कोडा कोडा एडू तमर केते आडे 4 किलोमीटर हम घर जुआ नहीं कि 6
ସଞ୍ଜୁ ନେଇ ଆସିଲେ ଟିକେ ଭଲ ଲାଗେ ନେଇ ଆସିଲେ ଟିକେ ଭଲ ହେଇଥାନ୍ତା। ସିଏ ଶଳା କେତେ ସମୟ ଲେଟ୍ କଲା ଦେଖିବୁ ନା। ମୁଁ ଆସିକି ମତେ କହିଲେ ଏକାଥରେ ନେଇ ଆସିଥାନ୍ତି ନା। କହିବେ କାଳେ ଇଏ ଗୋଟେ ପିଲା ଗୋଟେ ଆଇଲା କେତେ ଲେଟ୍ ତାର ଘର କାମ। ଭାବେ ମୁଁ କେତେ କଥା ଭାବିନି। ସକାଳୁ ଉଠି ମୁଁ ତଳା ଯାଇକି ବିଲରେ ପକେଇକି କବିତା କଥା ଭାବା ହଉଛି କବିତା ୟୁଟ୍ୟୁବ ଚ୍ୟାନେଲ ବି ସମ୍ଭାଳ ହଉଛି ସେଇ ବା ୟୁଟ୍ୟୁବ ଚ୍ୟାନେଲ ସମ୍ଭାଳ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ଭାବା ହଉଛି ପ୍ରମୋସନ ବି ହଉଛି ସବୁ ଜିନିଷ ହଉଛି। ସକାଳୁ ଯାଇକି ବିଲରୁ ଆସିସାରିଣି ଆସିକି ତାକୁ ଫୋନ କରି ତମକୁ ଆସିକି ନେନି ମୁଁ ତା କେତେବେଳେ ସଞ୍ଜୟ କଥା ଭାବି। ଠିକ ଅଛି ଆମେ ଚାଲ ଯିବା ଆସ ଯିବା। ଏପଟେ ଭାଇ ଦେଖିବାର ଯେ ପୁରା ଗାଁ ଏରିଆଟା ଏଇପଟ ସାଇଡର ଗାଁ ରହୁଛି ଆଉ ରୋଡଟା ବି ପୁରା ଗାଉଁଲି ରୋଡଟା। ଏପଟ ଏରିଆର ଲୋକମାନେ ବଢ଼ିଆ ଏପଟ ଏରିଆର ଲୋକମାନେ ବଢ଼ିଆ। ଟିକେ ଭାଇ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଉଛି ଅଫରୋଡ଼ିଂଟା ବହୁତ ଅଫରୋଡ଼ ଅଛି। ଏପଟ ସାଇଡ୍ର ପାହାଡ଼ ଆମେ ମଝିରେ ଯାଉଛୁ ଆଉ ଏପଟ ସାଇଡ୍ର ପିକନିକ୍ ସ୍ପଟ୍ ଗୁଡ଼ା ରହୁଛି। କାଦୁଅ ଟିକେ ରଖିଦେଇଛନ୍ତି ଓହ୍ଲେଇ ପଡ଼ିବି ନା ନା ଓହ୍ଲେଇବି ଏବେ ଆମେ ଚାଲିବା ଉପରକୁ ଚାଲନ୍ତୁ। ଏଟାରେ ବ୍ୟାକ୍ ସାଇଡ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ଏଟା ଫ୍ରଣ୍ଟ ଭ୍ୟୁ ଦେଖନ୍ତୁ। ଏଇଟା ବ୍ୟାକ୍ ଭ୍ୟୁ ଏଟା ଫ୍ରଣ୍ଟ ଭ୍ୟୁ। ହଁ ଭାଇ ଏଇଠି ଧନୀ ହେଉଛି ପୁରା ଏ ତୁ ସଚି ଆଗରେ ଚାଲ ମୁଁ ଆଗରେ ଯିବି ତୁ ରୋଡ ଦେଖିଛୁ ନା। ଆସ ନମସ୍କାର ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ ୱେଲକମ୍ ଟୁ ମାଇ ଚ୍ୟାନେଲ। ଭାଇ ଯଦି ବି ଏଠିକି ଆସୁଛନ୍ତି ଟିକେ ଦେଖିକି ଆସିବେ ପୁରା ଖସିରିଆ ରୋଡ ଅଛି ଖସରା ରୋଡ। ଉତ୍କଳ ଚଢ଼ି ପାରିବୁ ତ ଆଜି ପୁରା ଭାଇ ଆଡଭେଞ୍ଚର ଷ୍ଟାଇଲ ମୋତେ ଲାଗୁଛି ପୁରା ମୋତେ ଲାଗୁଛି ମୁଁ ଗୋଟେ ମାନେ ଆଡଭେଞ୍ଚର ହେଲା କି। ତ ଯେହେତୁ ବର୍ଷା ଏବେ ହେଉଛି ତ ସେଥିପାଇଁ ଯେତିକି ସମ୍ଭବ ସେତିକି ଆମେ ଦେଖେଇବି ହେଲା କି। ତ ଯଦି ବି ଆସୁଛନ୍ତି ଆପଣ ଟିକେ ଦେଖିକି ଆସିବେ। ଆଉ ଉପରକୁ ଯାଇଥିଲେ ଭାଇମାନେ ସବୁ ଦେଖନ୍ତୁ ଆସୁଛନ୍ତି ବର୍ତ୍ତମାନ। ଆଉ ପୁରା ସିଧା ଚଢ଼ିବାକୁ ଆମକୁ ପଡ଼ୁଛି। ଯଦି ଆସୁଛନ୍ତି ଟିକେ ଦେଖିକି ଭାଇ ଆସିବେ ଦେଖନ୍ତୁ କେତେ ସରୁଆ ଅଛି ରୋଡ଼ଟା ହେଲା କି। ଏଠି ନେଟୱାର୍କ ବି ଭାଇ ଆସୁନାହିଁ ବହୁତ ଉଚ୍ଚାରେ ଅଛୁ ଆମେ ଏଠି ବର୍ତ୍ତମାନ। ଆଉ ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ ପୁରା ଛୋଟ ରାସ୍ତାଟେ। ତ ଭାଇ ଦେଖିପାରୁଥିବେ କେତେ ସରୁଆ ରାସ୍ତାଟା ଅଛି। ଯଦି ଆପଣ ଏଠିକି ଆସୁଛନ୍ତି ପୁରା ଦେଖି ଯାଇକି ଆସିବେ ନହେଲେ ଭାଇ ପୁରା ଖେଳ ଖତମ କିଛି କଥା ନାହିଁ। ए जंगली बॉय एंड शहरी बॉय भाई तलुक रोचे झरनाटा देखिपारे तो देखिपारे गोटे गुंफा टाइप रोचे एटा गुंफा कौन मुझे जानी प्रॉपर्ली सचिनांदी कहले ना सेमती किसी नुहे के असना है भाई दयाक ये असना करते एत बढ़िया प्लेस भाई जब आप असना करेंगे टूरिस्टर मान कौन हम टे भावना है ये बहुत पिला भी आसुँच तो से भी खराब करते बहुत भल लोक भी आसुँच है नेचर भ्यूटा को आप खराब करतुनि है देखी पारे भाई केते असना भाई जमार भी भाई करतुनि भाई दयाक गोटे अनुरोध एत भल प्लेस जब आप करेंगे आ कौन कह तो देखिबार जे पानीटा गुड़ा फल हो भाई पूरा अलग प्रकार लगुच पाखु भाई गला पूरा ठंडा लगुच देखिबार वर्षा टी कम अच्छी ना वर्षा टी कम अच्छी तो भाई पानी गोटे रेनबो क्रिएट हुए ये गोटे रेनबो क्रिएट हुए से माड़ हुए ना वर्षा हाँ लाइट स्कैटरिंग हुए रेनबो क्लियर माने क्रिएट हुए ना
ଏଠି ଦେଖିବା ଗୋଟେ ଖାଲ ଭଳିଆ ଅଛି। ବର୍ଷାରେ ପାଣି ଟିକେ ଅଧିକ ଦରକାର, ପାଣି କମ୍ ଅଛି। तो गाइस देखि पारथुए ये केही उदा हेलेनी आमे खाली 2 जण उदा हेलु एटी उत्कल भाई देखि पारथुए उदा है उल्लंघन काई देखौछु भाई भाई तमे उदा है कि केमी तुमको फील होउची भाई भाई सारा पैसा सब पके दोची सब पैसा पके दोची भाई पैसा पत्र सब भाई उदा कर देलानी एते एक्साइटेड उत्कल सब पैसा मु मोर भाई उदा होबा करू मो पर्स पर्स आनी थी सब दे देले ये किंतु भाई जहाज सब उदा कर दिया जहाज चलती गोटे पॉकेट रे बाहला देखो भाई केते डो होदा है 500 टका भाई उदा है फ्रंट पॉकेट रे बाहला ठीक आओ व्यूटा तो भाई देखि पारते आ मो बसरे पूरा उदा देखि पारते भाई जागदाटा गोला है पूरा खतरनाक भाई पूरा अमेज़न पूरा माने अंधार जगह पूरा जगह बहुत बस्ता टी उठे उत्कल तो यही धरण देखी पारे पूरा आसची ऊपर ऊपर आसची तलू जाऊँगी आम जब पसिबल हम से तल झरणाटा भी आपको देखेबी है ये गोटे सचिनाथ कहला पूरा बहुत ही बढ़िया अच्छी से वाटरफॉलटा मिस्ट्री वीडियो चाहूँगी आने निश्चय कमेंट सेक्शन में कमेंट करूँ तो मुझे ट्राए करी आप गोटे मिस्ट्री वीडियो आने तो ठीक अच्छे एत बढ़िया प्लेस भाई निश्चित आप गोटे मिस्ट्री वीडियो हवा दरकार ना कौन कह ना कौन सत्य भाई कह निहाती जगह बहुत भल आप निहाती थोड़ा आसतु मुझे देखो पूरा माने जो नेक एंड आफ्रेड जो माने जोड़ा टाइप मत से फिल हो खाली पैंटा खोलेंगे आप निहाती आसतु एक्चुअल डॉक्यूमेंट जो डॉक्यूमेंट हम करते मो चैनल में अच्छे आप देखिए कौन डिस्क्रिप्शन लिंक दे देबे ताको चैनल भाई ब्लॉग चैनल नहीं सेटा मो डॉक्यूमेंट चैनल करथि लिंक टा देबो मो सेटा पूरा प्रॉपर्ली मु पूरा मेंशन करछि आंध्रपुर केते बाट केउंझर केते बाट भुवनेश्वर केते बाट पूरा प्रॉपर डिस्क्रिप्शन सब जिन मेंटेन कर रखी जे आपण आसी भी केबे गूगल मैप लोकेशन चेक करि परिबे एवं चक्र देखा गूगल मैप शॉर्टकट पड़े आसी बहुत बढ़िया प्लेस भाई आसन थरे टिके माने जदि नेचर लवर आसंतु बस आ आसिकी अनुरोध रहबा आपन जे आसने ते ओलिया करिवेनी ओलिया केबे करिवेनी आ एडवेंचर रो टिके फील लेबे पूरा आलन देबे ताको मुहरु दी पद सुनिबा ये सुहाना सा मौसम बिखरा हुआ आसमां टूटा हुआ दिल दिल के साथ जिस जहां पे दिल बसता है जिस जहां से दिल खसता है वो जहां यहाँ हर औरत हर आदमी हर दिल के नसीब में फूल खिलता है बहुत बढ़िया वाह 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 जाओ भाई मो फ्रेंड भाई माने मो फ्रेंड बोली बहुत गौरव आम समस्त गौरव ना भाई छोट मोट लोक एते भाबंतुनी भाई ने समस्त छोट भगवान आशीर्वाद रे आपन मन भल पाए एमिति सब अरे देख आगे बढ़ी जाए समस्त छोट रु बड़ होइजो गेला नुए कि बड़ रु छोट होइजो बुझिला समस्त छोट रु जो माने बड़ होइजन सेही बड़ लोग ठीक अछि बुझिलो मनीष सेटा कहंत मनीष केबे निजर नेचर छोट मनंतु नेला दिने ये आज कवि माने लेखिक व्हाट्सअप रे पठाऊँ काली जाई गोटे कोटी गोटे बड़ स्टेज रे लेखिक ताकू हजार हजार लोक देखिए हजार ने बहुत बहुत लोग कोटी कोटी लोक देखिए है तो एबे आम चलू फाइनाली तल को तो चलतु जेहेतु वर्षा आसलानी घड़घड़ी भी मारलानी तो चलतु ए तल को जा दत्त तलू पलि चल मत तलू जा जोता बोधे सही अच्छे जोता सही अच्छे उत्कल पलि आसे आम भी चलू भाई वर्षा पूरा बहुत जोर से आसलानी आज वर्षा आसलानी है तो से अंधा टाइप कैमेराटा झिपझिप वर्षा पकड़ा पहाड़ ऊपर अच्छु भाई वर्षा पकाउची मजा भाई अलग प्रकार तो बैनर मरा है बाबांकर देखिए आश्रमटा गोटे कुंड भाया अच्छी पानीटा जाऊँगी एपट साइड जी आश्रमटा देखिपे ये देखो बाबा अच्छा ये गोटे रथर चक अच्छी देखिपे एपटे रोचे आमर महादेव मंदिरटा
तो भाई देखी पारे ये गोटे पूरा टॉप को अच्छी है कि गोटे बहुत ही बड़ वाटरफॉल अच्छी है जेहेतु वर्षा हो हाथी फाती आसार भी संभावना अच्छी है कि तो से भी बंद कराई रेस्ट्रिक्शन अच्छी है कि जावाई ऊपर को बाट ना बंद कर ना वर्षा नई आम जाई था जेहेतु वर्षा है तो से ऊपर को आई भी होनी तो से क्षमा करदे है कि ऊपर गोटे बहुत ही बड़ वाटरफॉल अच्छे बाबा को रोसे घरटा आटा हूँ यज्ञस्थलीटा गोटे देखो पूरा पहाड़ पाखरे मंदिरटा बहुत बढ़िया लगुच भाई खतरनाक लगुच पूरा भाई शांत परिवेश अच्छी जगहटा ता सहित झरणार पूरा से साउंडटा बढ़िया लगुच A few minutes later. तो भाई देखी पारे फाइनाली एबे तल को आसिक ड्रेस फेस चेंज करके देखी पारे पूरा एबे अच्छी पूरा रेडी हो सारी आम ए जा सचिदानंद घर को ये कौन तर फिस्टी फिस्टी कौन कराई है खाईदे देन आम घर को बाहर जीव भिडियोटी केमी लगुच निश्चित कमेंट और शेयर मध्यम आप जनईदेवे आ लाइक टे करदे बेल आइकन टे टंग टंग करदे तो ठीक अच्छे भाई एबे आम जा सचिदानंद घर को है कि वर्षा भी तो बहुत जोर से पकई देखी पारे ये गच अच्छी बोल कि वर्षा माने एते पड़ूना है मो ड्रेस भी चेंज कर सारी पूरा देह हाथ पूरा कला भी सारा भाई तो चलो जा सचिदानंद घर को कौन टे खाई खुई देगी घर को बाहर जीव तो गाइज फाइनाली एबे सचिदानंद घरे खाଇବା सरीगला आम टिके आराम नौलु है देखी पारे से सचिदानंद है 8 वर्ष पर देखा कौन कहूँ एंजॉयटा भाई कविता भी बहुत बढ़िया लगे है कि उत्कल कौन कह कौन लगे आज मत बहुत खुशी लगे एपटे देखिए दत्त आमर खाली सी खाली फोन व्यस्त कहीं बिजी पर्सन तो एबे हम बाहर भद्रक है तो डायरेक्ट चलन भद्रक तो आमर उत्कल को आमर बरपदारे छाड़ी देगी देन आम पलैबू डायरेक्ट भद्रक तो भद्रक देखा फाइनाली भद्रक पहुँची गलु यहाँ हूँ भद्रक पौरपालिका स्वागत एटूटी कौन चा वगैरह पी दे नेक्स्ट टाइम घर को रिटर्न पड़ो तो मोटाल छक लेफ्ट साइड पड़ो ये दुकान के भिड़ भाई देखो ये जिते आप सन्ध्या बेले आ सका बेले आसुँच बहुत भिड़ ये के फेमस जान फेमस चा कफी फेमस यहाँ देखिए पूरा माइंड फ्रेश कर देंगे फिर घर को रिटर्न करवा A few hours later. तो फ्रेंड्स फाइनली आसी घरे पहुँची गली आजिकार वीडियोटा केमी लगे निश्चित लाइक कमेंट शेयर मध्य जनईदेवे है कि आजिकार राइडटा मोर है टोटाल राइड आप देखिए तो आजिका राइडटा हूँ 197.5 है बहुत एंजॉय भी है कहीं बहुत दिन पर मो पुराना सांग मान सहित देखाला सहित से भाइब भी बहुत बढ़िया है झरणाटा भी बढ़िया था तो वीडियोटी भल लगे निश्चय लाइक कमेंट शेयर मध्यम जनईदेवे रही बाय बाय टाटा पुणी आउ गोटे फ्रेश ब्लॉग्स देखा आ रही बाय बाय टाटा जय जगन्नाथ।